अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आरकुल टेक्निकल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। ये जी मेरे पास एक वेव्स की रेफ्रिजरेटर है लार्ज साइज़ में। तो एक बहुत सा कॉमन सा फॉल्ट है जो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, जो अक्सर काम करने के दौरान हो जाता है। तो मैं बताता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ कि वो क्या फॉल्ट होता है और उसका क्या हल होता है, क्या करना चाहिए। ये देख सकते हैं जिस तरह इसमें 1/4 का डनफास का कंप्रेसर लगा हुआ है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरे चैनल में नए हैं, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो ये देख सकते हैं इसमें गैस का प्रेशर जो है वो बिल्कुल ठीक है। मिसाल के तौर पे फ़र्ज़ करेंगे आप किसी फ्रिज की अपना फ़िल्टर चेंज करते हैं, वो लीक होता है, या कंप्रेसर रिप्लेस करते हैं। नंबर 1 पे आपके रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर बिल्कुल ठीक है, फ़िल्टर बिल्कुल ठीक है, ओके है, ब्लॉकेज का कोई मसला नहीं है। आपने उसकी रिपेयरिंग की है, तो आप रिपेयरिंग करने के बाद उसको गैस रिचार्ज कर रहे हैं, वैक्यूम आपकी बिल्कुल ठीक हो गई है। गैस रिचार्ज करने के बाद फिर भी ये मसला बनता है कि प्रेशर भी ज़्यादा होने के बावजूद फिर भी जो है ठंडक पैदा नहीं हो रही होती, कूलिंग स्टार्ट नहीं हो रही होती। तो उसकी क्या वजह बनती है? उसकी वजह ये बनती है कि वैक्यूम आपने बिल्कुल ठीक कर लिया था। अगर आप मिसाल आप गैस रिचार्ज करने लगे हैं, तो गैस रिचार्ज करने के दौरान इस तरह का अक्सर सीन हो जाता है कि रिचार्जिंग करने के दौरान हवा अंदर चली जाती है, नमी अंदर चली जाती है। तो इस वजह से जो है जी वो फ्रिज कूलिंग नहीं कर रही होती, ठंडक पैदा नहीं कर रही होती, क्योंकि हवा जो है वो कंडेंस नहीं होती। तो इस वजह से प्रेशर बढ़ जाता है और उसके बाद हवा ठंडक पैदा नहीं करती। ये रीज़न है जी, इस वजह से जो है जी फ्रिज ठंडक नहीं कर रही होती। तो आपके साथ शेयर करनी थी। अक्सर ये चीज़ हो जाती है काम करने के दौरान। तो जिन भाइयों को पता है बड़ी अच्छी बात है, जिनको नहीं पता तो उनके लिए ये वीडियो है। तो इसके लिए आपको दोबारा वैक्यूम करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से इसको दोबारा वैक्यूम करें। ज़रूरी है कि आपकी जो लाइनें हैं वो बेहतरीन किस्म की होनी चाहिए, वो डैमेज नहीं होनी चाहिए। उसके जो जैन रबड़ होते हैं, वाल होते हैं अंदर के, वो बिल्कुल न्यू होने चाहिए, जिसकी वजह से कि आपकी गैस रिचार्ज करने के दौरान हवा अंदर ना जाए, कंप्रेसर जो है वो अपने अंदर सक ना करे, क्योंकि हवा जो है वो कंडेंस नहीं होती और हवा अंदर जाने की वजह से उसका प्रेशर बढ़ जाता है। प्रेशर बढ़ने के बावजूद भी जो है ठंडक नहीं पैदा होती, क्योंकि हवा ठंडक पैदा नहीं करती। तो आपके साथ शेयर करना था। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो आपके साथ शेयर